दोस्तों वीडियो पूरा देखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अरे कर डॉक्टर का फोन। जी डॉक्टर, कॉन्ग्रेचुलेशन, आपकी वाइफ प्रेग्नेंट है। थैंक यू डॉक्टर। मिल रही भाई, वाइफ इनकी प्रेग्नेंट है। तुम प्रेग्नेंट हो और इस बार ना मुझे बेटा ही चाहिए। ये देखो पहले ही डिमांड यार, ये बहुत गलत बात है दोस्तों। हेलो मम्मा, लड़कियां बोझ होती है क्या? लड़की का क्या नहीं मेरा दोस्त बच्चा, होता है, बेटियां तो घर की दोस्तों, रौनक होती है। कॉन्ग्रेचुलेशन, आपको एक प्यारी सी बेटी हुई है। बेटी नजर मिली हाँ, है। हाँ हमारी बेटी। मुझे ये बच्ची नहीं चाहिए, मैं दूसरी शादी कर लूंगा। तुमको तलाक के पेपर्स मिल जाएंगे और निकल जाओ इसकी मनुष्य शक्ल लेके। सुनो, आप जिस बेटी को कमेंट में क्या